बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कैसर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, ये जो गाड़ी आपको नज़र आ रही है हुंडई की सोनाटा गाड़ी है। इसमें ब्रेक अप्लाई करने पे पिछले व्हीलों से आवाज़ आ रही है। अब इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा इसमें क्या वजह है और किस वजह से आवाज़ आ रही है। इसलिए मेरी वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। व्यूवर्स, अब मैंने चेकअप कर लिया है, टायर इसके मैंने खोल दिए हैं। अब पिछले व्हील यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, ये इसका ब्रेक कैलिपर है, ये इसके ऊपर के बोल्ट है। इसको खोलने के बाद ये जो नीचे वाला बोल्ट है, ये दोनों बोल्ट खोलेंगे। ये इसके ब्रेक कैलिपर के बोल्ट हैं। अब ये कैलिपर ऊपर से निकाल दिया है। इसके अंदर इसके ब्रेक पैड हैं। ये जो ब्रैकेट लगा हुआ है ये इसके अंदर, ये इसके ब्रेक पैड है। अब मैं इसका ब्रेक पैड बाहर निकाल रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं ब्रेक पैड इसका बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, एंड हो चुका है इसका। ये दूसरा बैक साइड वाला ये भी बाहर निकाला है। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल एंड होकर इसका जो लोहा है वो नीचे डिस्क के साथ रगड़ खा रहा था, जिसकी वजह से आवाज़ पैदा हो रही थी। अभी बस इसको खोलने के लिए ये जो इसका नीचे का आर्म है ये खोलना पड़ेगा, क्योंकि ब्रैकेट का एक बोल्ट इसके नीचे लगा होता है। पहले इसको खोलकर यहाँ से ये वाला आर्म इसको खोलेंगे, उसके बाद ब्रैकेट का बोल्ट खुलेगा। ये आर्म का बोल्ट यहाँ से खोलेगा। व्यूअर्स, ये बोल्ट खोल चुका है। आगे वाला बोल्ट पूरा खोलना है और बैक साइड वाला बोल्ट सिर्फ लूज़ करना है। इसको लूज़ करके यहाँ से आर्म को सिर्फ बाहर निकालना है, ताकि हम इसके जो अंदर बोल्ट आया हुआ है ब्रैकेट का वो खोल सकें। बोल्ट खोलने के बाद अब यहाँ से इस आर्म को स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए, थोड़ा सा हार्ड होता है, इसको बाहर निकाल दिया है। इसके दरम्यान में यहाँ पर अंदर ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये इसका बोल्ट लगा हुआ है। ये इसके ब्रैकेट का बोल्ट है, जो ब्रेक कैलिपर का जो ब्रैकेट आता है उसका। जब तक ब्रैकेट को नहीं खोलेंगे तो ब्रेक रूटर को बाहर नहीं निकाल सकते, क्योंकि ब्रेक रूटर कटा हुआ है। इसलिए इसको रीफेस करना है रूटर रीफेस मशीन के ऊपर। इसलिए ब्रैकेट को खोलकर इसके रूटर को बाहर निकालेंगे, ताकि इसके ब्रेक रूटर को रीफेस कर सकें। ये बोल्ट खुल चुका है। नीचे वाला बोल्ट खुल चुका है। अब ऊपर वाला बोल्ट खुलेगा। इसके दो बोल्ट होते हैं। व्यूअर्स, ये बोल्ट खुल चुके हैं। अब ये ब्रैकेट इसका बाहर निकलेगा। ये ब्रेक रूटर के सामने दो स्क्रू लगे हुए हैं। स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए इनको खोलेंगे। एक खुल चुका है, ये अब दूसरे की बारी है। दूसरा बोल्ट भी खुल चुका है। अब इसको, क्योंकि इसने रेस्ट की वजह से थोड़ा सा फंसा हुआ है, इसको हल्का सा हैमर के ज़रिए चोट लगाई है तो ये बाहर निकल आया है। ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल कट चुका है, लाइनें पड़ चुकी हैं इसके ऊपर।
जब तक इसको रीफेस नहीं करेंगे तो नए ब्रेक पैड इसके ऊपर नहीं चलेंगे। ये इसके अंदर के ब्रेक शू हैं। ये ब्रेक शू पार्किंग ब्रेक के हैं। इनके अंदर से सफाई होगी, सर्विस होगी और उसके बाद एडजस्टमेंट करके इनके ऊपर नए सिरे से रूटर फिट होगा। व्यूअर्स, अब ये रूटर में लेके आ चुका हूँ रूटर रीफेस मशीन के ऊपर। यहाँ पर जैसे किस तरह से इसको फिट करते हैं मशीन के ऊपर और किस तरह से इसको रीफेस करते हैं, यहाँ पर ये मैं आपको दिखाऊंगा। लाइट ऑन की है, ब्रेक के ऊपर फिट किया है और उसके आगे इसका बोल्ट लगा दिया है। ये सारी इसकी एडजस्टमेंट्स हैं ताकि ब्रेक रूटर जो है उसको सही तरह से सेंटर करके रिफेस किया जाए। यहाँ से इसको आगे पीछे किया जाता है। ये अब इसको घुमा कर मैंने आगे ले गया हूँ। अब इसको एडजस्टमेंट करेंगे इसको। जब मशीन यहाँ से ऑन हो गई, मशीन ऑन हो चुकी है। अब यहाँ पे इसकी एडजस्टमेंट करके इसको ऑटो के ऊपर लगा देंगे, ये खुद रिफेस करेगा इसको। ये इसकी एडजस्टमेंट है एक साइड की तरफ से। इन दोनों साइड की रिफेसिंग एडजस्टमेंट हो चुकी है। इसको गियर लगा दिया ऑटो, ये खुद अब इसको ऑटोमेटिकली रिफेस होना शुरू हो चुका है। ये आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली मशीन चल रही है। रूटर को ये आप देखें बिल्कुल रिफेस होता जा रहा है। इसके जो कट लगे हुए थे वो बिल्कुल सीधे हो जाएंगे। ये अब ब्रेक रूटर इसका रीफेस हो चुका है। व्हील की अंदर से मैंने सर्विस कर दी है। अब ये इसको यहाँ पर इसके ऊपर फिट करूँगा। हो चुका है। अब दूसरी साइड का मैंने ये इसके ब्रेक शू मैंने क्लीन कर दिए हैं। पार्किंग ब्रेक के शू लगे हुए हैं इसके अंदर। यहाँ पर इसकी एडजस्टमेंट होगी। ये यहाँ पे इसकी एडजस्टमेंट है ब्रेक रूटर के ऊपर। ये आप देख सकते हैं एक रबड़ की कैप दी हुई है। ये कैप, ये जो मैंने अभी ये हाथ से निकाल दिया, ये छोटी सी कैप लगी हुई है। यहाँ से सिर्फ स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए इसकी पार्किंग ब्रेक एडजस्ट कर सकते हैं बग़ैर रूटर को खोले हुए। जब व्हील लगा हो तो व्हील को खोलकर यहाँ से इजीली इसकी पार्किंग की एडजस्टमेंट हो जाती है। अब ये
पार्किंग ब्रेक शू के ऊपर रोटर फिट हो चुका है। अब इसका ब्रैकेट सबसे पहले इसके स्क्रू लगाएंगे, जो इसके 2 स्क्रू आते हैं। ये दोनों स्क्रू लगाने के बाद अगला काम जो इसका ब्रैकेट है ब्रेक कैलिपर का वो फिट होगा। यहाँ पर ये देख सकते हैं स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए ईज़िली यहाँ से पार्किंग ब्रेक की एडजस्टमेंट होती है। अब ये इसका ब्रैकेट है, 2 बोल्ट हैं इसके, यहाँ पर ये इसका ब्रैकेट फिट होगा। और एक बोल्ट इसका ये जो आर्म हमने खोला था पहले, यहाँ पर इसकी सेंटर में ब्रैकेट का बोल्ट लगता है। ये हुंडई सोनाटा गाड़ी है, इसकी ये जो बोल्ट है नीचे का ये आर्म के दरमियान में लगता है। यहाँ पर ये जो बोल्ट है इसको आर्म को सीधा करके नीचे करके यहाँ पे लगाएंगे। अब ब्रैकेट फिट होने के बाद यहाँ पे ये जो इसका पिस्टन है बाहर निकला होता है, इसको मैंने प्रेस करके अंदर कर दिया। ये इसके ब्रेक पैड हैं, जेन्युइन ब्रेक पैड हैं किया हुंडई कंपनी के। ये इसकी यहाँ पे फिट होंगे, एक नीचे और एक ऊपर की साइड पे। ये इसका ब्रेक पैड है नया। ये पुराना निकाल दिया है, उसकी जगह पे यहाँ पे ये दोनों नए फिट करने के बाद ब्रेक पैड इसके अंदर फिट होंगे। ब्रेक पैड फिट करने के बाद ये इसके ऊपर इसका ब्रेक कैलिपर आ गया है। इसके 2 बोल्ट हैं, ये दोनों भी हमने फिट कर दिए हैं।